नमस्कार। भारत में अधिकतर लोग हिंदू हैं। कुछ लोग रोज मंदिर में पूजा पाठ करने जाते हैं, कुछ कभी-कभी और कुछ लोग नियमित रूप से घर पर ही पूजा पाठ कर लिया करते हैं। मंदिर हो या घर, पूजा करते समय हिंदू एक धातु की बनी हुई घंटी बजाते हैं। आज हम इस घंटी बजाने के पीछे छुपे वैज्ञानिक तथ्य को समझने की कोशिश करेंगे। मंदिर में प्रवेश करते हुए द्वार पर टंगी घंटी एक आम धातु का टुकड़ा नहीं, बल्कि कई धातुओं का समागम है, जैसे कि कैडमियम, लेड, कॉपर, जिंक, क्रोमियम और मैंगनीज। इन 7 धातुओं को एक निश्चित अनुपात में मिश्रण कर मंदिर की घंटी बनाई जाती है। इसी अनुपात में ही असली विज्ञान छुपा है। कुशलता से बनाई गई घंटी ओम की ध्वनि उत्पन्न करती है। यह कंपन करता हुआ स्वर वातावरण में गूंज उठता है और हमारे कानों से होता हुआ हमारे मन मस्तिष्क तक पहुंचकर कंपन उत्पन्न करता है। हमारे दाहिने एवं बाएं मस्तिष्क को एकाग्र करता है। मंदिर की घंटी से उत्पन्न कुशाग्र ध्वनि वातावरण में लगभग 7 सेकंड तक गूंजती रहती है और हमारे शरीर के 7 चक्रों को जागृत करती है। मंदिर में भगवान की मूर्ति के सामने खड़े होकर भी हमारा मस्तिष्क कई प्रकार के विचारों से भरा रहता है। चंचल मन भ्रमित रहता है। घंटी की ध्वनि से मन मस्तिष्क को एक झटका लगता है। मस्तिष्क विचार शून्य हो जाता है और ईश्वर के ध्यान में एकाग्र हो जाता है। यह मन को स्थिर करता है और मस्तिष्क को पोषित करता है। यह एक प्रकार की मनोचिकित्सा है। इसके अतिरिक्त मंदिर की घंटी द्वारा उत्पन्न कंपन एवं गूंज वातावरण में कई हानिकारक जीवाणुओं को नष्ट करती है। आमतौर पर मंदिर गांव के सबसे ऊंचे स्थान पर होता है और उसमें बजने वाली घंटी पूरे गांव में सुनाई देती है और यह संकेत का भी काम करती है। आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें। धन्यवाद।